हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो आज हम पेंट करेंगे बुलडोजर। तो क्या पेंट करेंगे बच्चों? बुलडोजर। तो देखते हैं इसको पेंट करने में कौन कौन से कलर यूज होंगे। बेबी पिंक कलर, येलो कलर, ब्लैक कलर, रेड कलर, ऑरेंज कलर।